गाइस गुड मॉर्निंग, क्या हाल चाल है? बढ़िया हो ना? तो गाइस बढ़िया रहना चाहिए। तो गाइस अपनी एक्सा6 में कोई दिक्कत आ रही है यार। एक्सा सर्विस सेंटर पे एक बार विजिट किया था, उन्होंने इसका पंप ऑर्डर किया है, तो उनका फोन आया कि आप आ जाओ, गाड़ी देखते हैं, गाड़ी को चेक करते हैं। तो चलो गाइस गाड़ी को लेकर चलते हैं और इस वीडियो को भी शुरू करते हैं। चलो चले मितवा गड्डी को ठीक कराने में। तो चलो गाइस एक्सा6 निकालते हैं और चलते हैं। तो गाइस ये खड़ी है अपनी एक्स्ट्रा लार्ज 6। कहते यार ये सारा गोदाम का शटर खोलना पड़ेगा। तो चलो फिर लेकर चलते हैं इसको सिरसा सिटी में। नॉइज सुन रही है? सुनो जरा गौर से, सुन रही हो तो चलो मैं आपको बात करके दिखाता हूँ नॉइज इसकी। कुछ लग रहा है आइडिया? देखो विस्लिंग की नॉइज आ रही है यार इसमें। तो गाइस धुंध देख लो कितनी है। हम थोड़ा जल्दी जा रहे हैं यार, क्योंकि चलो नेक्सा सर्विस सेंटर तो 10 बजे ओपन होगा और अपन थोड़ा सा पहले जाके वो शॉप का सामान ले लेंगे। और कुछ मेरे पास ये जो इंडियन डॉलर आते हैं ना, वो पड़े, वो भी तो लगाने हैं, वो भी बांट देंगे। फिर जाएंगे सीधा सर्विस सेंटर, फिर वो काम करवा के विस्लिंग वाला, फिर शॉप का सामान लेके घर आते हैं। तो गाइस चलो बने रहो हमारे इस वीडियो में, दिखाते हैं क्या कुछ करना है आज। तो गाइस हम पहुंच गए हैं NH9 पे। देख लो बिल्कुल सुनसान पड़ा है आपको सब कुछ भाई। चलो अच्छा है, गाड़ी भगाने का तो मजा आता है, गाड़ी चलाने का। ऐसे इधर ब्रेक उधर ब्रेक, ना गाड़ी आवाज देती है ना कुछ। चलो मिलते हैं आप सिटी में जाके। तो गाइस हम पहुंच गए हैं एयरपोर्ट स्टेशन के पास। देख लो अभी से ही भीड़ होनी स्टार्ट होगी। सीजन के दिन है ना सर जी। ये बस स्टैंड है, बस स्टैंड में आए हैं, कुछ थोड़ा सा काम है, वो करके फिर जाएंगे सीधा उधर नेक्सा सर्विस सेंटर में। फिर वहां दिखाएंगे आगे जाके क्या कुछ करना अपन ने। तो गाइस वो इंडियन डॉलर मैंने सारे यहाँ पे बांटे हैं, सभी कनेक्टर को दिए हैं, शॉपकीपर्स को दिए हैं। चलो अपना वो काम भी खत्म हो गया। अब निकलते हैं एक्सा6 को लेके नेक्सा सर्विस सेंटर की ओर। बने रहो हमारे साथ। तो गाइस अब जा रहे हैं नेक्सा सर्विस सेंटर। 10 बजे बुलाया है, 9:10 9:30 होने वाली है। मैं कहा चलो वहाँ पे जाके पहले जितना जल्दी जाएंगे उतना जल्दी नंबर लग जाएगा। चलो मिलते हैं आपसे फिर सर्विस सेंटर के बगल में। तो गाइस ये NH9 का बाईपास आ गया। नेक्सा शोरूम, वो सॉरी सर्विस सेंटर इससे आ गया। तो चलते हैं वहां पे। तो भाई नेक्सा के सर्विस सेंटर पहुंच गए। देखते हैं हम कितनी देर लगती है यहाँ पे। अब तो स्टाफ ही नहीं आया यार। चलो मिलता हूँ फिर, देखते हैं क्या बनता है।
और गाइस ये हमारी गाड़ी जा रही है अब सर्विस होने के लिए, ठीक होने के लिए। अब देखो इसको लगा के उठा देंगे ऊपर। अब ये मेरा पहला चांस है, पहले कभी नहीं हुआ। अपन खोला किसी भी फिर मोटर यार ਤੁਸੀਂ ਟ੍ਰੇਨ ਨਾ ਲੱਗਦਾ पहले कहते हैं बाहर ही क्यों होता कहता है ना विसल। बाकी और तो कुछ नहीं है ना जी थल्ले कंपाउंड की सर्विस करा तो सर्विस कराना होगा ना, वो तो कराऊंगा। एक मिनट भाई बाहर तो गाइस फ्यूल मोटर में दिक्कत है इसकी, देख लो ये खोल रहे हैं फ्यूल मोटर को। अब ये सारा सिस्टम नीचे उतारेंगे फिर लगाएंगे। और यार तो थले लेंदा ही नहीं, बाबू ने कर करा के मिलता, बाबू ने रेडिएटर ला के कहना भाई मेरी इतनी तनख्वाह नहीं है मैं हार के इन्हें देना तेन रह जा मेरे को पता नहीं किवें तरस आ गया भाई। देखो एक बंदा ट्रेंड होवे ना, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਰਾ सिस्टम चल जाता है। अच्छा ये चीज ना ਜਦੋਂ ਪੈਟਰੋਲ ਥੋੜਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਗੱਡੀ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਫਿਊਲ ਫਿਨਿਸ਼ ਕਰ ਜਦੋਂ ਗੱਡੀ ਦਾ ਫਿਊਲ ਹਿਲਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਉਹਦੇ ਵੇਪਰ ਬਣਦੇ ਆ। ਜਿਹੜੇ ਵੇਪਰ ਹੈ ਉਹ ਇਹ ਇਕੱਠੇ ਕਰਦਾ, ਇਹਦੇ ਫਿਲਟਰ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਜੋ ਵੇਪਰ ਨੂੰ ਫਿਰ ਪੈਟਰੋਲ ਬਣਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਤੇਰੇ ਟੈਂਕੀ 'ਚ। अच्छा ये काम चंगा यार फिर तो। बाकी गाइस अपनी गाड़ी का काम बिल्कुल तसल्ली से हो रहा है। बाकी अगर आप खुद गाड़ी सर्विस कराने जाते हैं ना तो मैक्सिमम टाइम आप गाड़ी के ऊपर खड़े तो गाड़ी के साथ खड़े तो उससे काम अच्छा होता है। बाकी अगर कोई जानकार बंदा हो फिर तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। की ਇਹਦੇ ਦੱਸਣ ਲੱਗੀ ਦੀ ਦਿੱਕਤ ਇਹ ਚਿੱਟੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਸਿਰਫ ਰਬੜ ਹੁੰਦੀ ਆ। अच्छा ਮਤਲਬ ਧੜਕਣ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਨੂੰ, ਹੋਰ ਦਾ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ। ਐਵੇਂ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਕੋਈ ਡਰਾਈ ਜਾਵੇ ਨਜਾਇਜ਼ ਨਾ ਡਰਾਇਆ ਕਰੋ। भाई देख लो हम आपको कितना डीप दिखा रहे हैं, इतना तो आपको किसी ने नहीं दिखाया होगा। तो हम देखो नीचे एक एक चीज़ दिखा रहे हैं, कौन सी वायरिंग कहाँ जा रही है, क्या कुछ है। और नीचे का इसका स्ट्रक्चर देखो कैसे बना हुआ है। हम गाइस देखो ये भाई पंप खोल रहा है। भाई देख रहे हो हमारी एक एक चीज़ पे, मतलब एक एक आइटम पे पैनिक नज़र बनाए हुए हम कि कैसे आइटम कैसा है, कैसे करते हैं उसको। देख लो हम सब कुछ आपको डीप दिखा रहे हैं। ये फ्यूल मोटर कैसे निकालते हैं या जो कुछ भी है देख रहे हो गाइस। चलो देखते हैं आगे क्या कुछ होता है। वो तो कटिया सुंदर वाड़ दी बहुत महंगा फोन ही है। मोबाइल की अनबॉक्सिंग आपने बहुत देखी है, ये देखो फ्यूल पंप की अनबॉक्सिंग। अच्छा ये वो चीज़ है। और ये देख लो कैसा काम करे सर्विस सेंटर वाले, बढ़िया है एकदम, अच्छा काम कर रहे हैं। हाँ फिर उन्होंने तो अपने हाँ फिर फ्यूल निकलता है बिचों। इससे करते रिस्क नहीं रखी। मैं पढ़ा नहीं सर कोई गल नहीं, दिक्कत ही नहीं। और सिर्फ इस करके चक्की भी सिलेंसर तो सौखी पै गई। खाली यार की एक फ्यूल जाता बस कोई नहीं परेशानी है। उससे कर कपलर ना ये कपड़ा जो है लाइट दिंदा मोटर चलांदा है। हाँ वो करंट दिंदा है। मैं लाइट बोल गया। अपनी देसी भाषा हाँ वह भी चलती है। तो गाइस देख लो आपको इतना डीप किसी ने भी नहीं दिखाया होगा आज तक कि कैसा सर्विस करते हैं या कैसा काम करते हैं, क्या कुछ करते हैं। अगर किसी ने दिखाया हो तो बताना मेरे को कमेंट में, कौन से भाई बंधु ने ऐसा दिखाया अपने को फुल वीडियो एक्सप्लेन। तो अपनी टैंकी का काम तो कंप्लीट हो चुका सारा, बस ये सारी फिटिंग करनी है अब यहाँ पे
यहाँ पे लगेगी ये। चलो कंप्लीट करवाते हैं, फिर मिलते हैं आपसे। गाइस देख लो, वायरिंग पाइपें फुल टोटल लग चुकी है सारी। अब तो बस ऊपर चेक कर रहा हूँ, फिर इसको नीचे उतारते हैं गाड़ी को, फिर टेस्ट ड्राइव के लिए चलते हैं। एक बार स्टार्ट करके दे रहे थे तो अपनी गाड़ी पहाड़ से नीचे आती हुई। काम तो हो चुका है इसका कंप्लीट, अब स्टार्ट करके देखते हैं यार नॉइस कैसी आती है। जो तो फ्यूल भरा दूंगे ना टैंकी ਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ये बंद हो जाएगा ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਇੱਥੇ फ्यूल ਦਾ ਦਬਾਅ ਨਹੀਂ ਹੈ। बाकी नट बोल्ट चेक करो सारे। तो गाइस हम साडा जहाज भी लैंड होने लग गया है, बस चंद मिनटां नूं रनवे ते आ जाएगा। बने तो साडे नाल ਪੰਜਾਬ ਵੀ ਉਹਦੇ ਨੇ ਖਾਈ ਮਾਰੀ। चलो भाई टेस्ट करते हैं इसकी। छप्पड़ी दे वांगू फिरे